أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. हमारी गुफ्तगु सूरह बकरा की आयत नंबर 102 के ज़ेल में चल रही थी और इसका शान नुज़ूल वगैरह बयान हुआ कि उन यहूदियों के बारे में बेहसब ज़ाहिर यह आयत है कि जो रिवायतों से इस्तेफादा होता है कि हज़रत सुलेमान की वफ़ात के बाद इन्होंने उन शयातीन की तालीम करदा सहर और जादू को फॉलो किया और वो जादू के जो नाजिल किया गया था इन दो फरिश्तों के ऊपर जो हारूत और मारूत थे। खूब हारूत और मारूत दो फरिश्ते जो रिवायात बयान करती हैं, अगरचे मलकैन यहाँ पर भी ज़िक्र हुआ है, मलक जो है वो फरिश्तों को कहते हैं, मलाइका इसकी प्लोरल और जमा है। और ये दो फरिश्ते जो है वो जादू इसलिए सिखाते थे कि जो जादू के तोड़ के लिए फ़ायदे के लिए सिखाते थे। और ख़ुद कुरान की आयत भी ये कहती कि इन्नमा नहनु फितना, कि हम बाइसे आजमाइश हैं, बाइसे इम्तिहान हैं। और ये अदल इलाही के बरखिलाफ़ नहीं है कि खुदावंद मुताल एक चीज़ भेज रहा है और जो बाई से हराम और मासियत हो ये अदल इलाही के बरखिलाफ़ नहीं है, क्योंकि खुदावंद मुताल ने खुद इस दुनिया को जो खल्क किया है आजमाइश और इम्तिहान के लिए, तो ऐसा ही है जैसे स्कूल में इम्तिहान लिया जाए। और जबकि मालूम है कि बाज़ लोग, बाज़ बच्चे पास होंगे, बाज़ बच्चे फेल होंगे, तो ये अदल और के ख़िलाफ़ नहीं है, ज़ुल्म नहीं है। ज़ुल्म उस वक्त होता कि खुदावंद मुताल कोई काम सबब बने कि इंसान मजबूरन मासियत खुदा करने पर मजबूर हो जाए, जबकि यहाँ ऐसा नहीं है। कि ये बात वाज़े है, खुद यहाँ तक हमारी बात पहुँची थी कि फ़ैयतअल्लमूना मिनहुमा, फ़ैयतअल्लम यानि ताल्लुम करना, तालीम और ताल्लुम में फ़र्क है। तालीम देना होता है, युअल्लिमूना नासा यानि तालीम देते थे लोगों को वो शयातीन, यतअल्लम यानि तालीम लेना, सीखना,
فَيَتَعَلَّمُونَ یعنی وہ ناس وہ لوگ سیکھتے تھے مِنْهُمَا ہاروت اور ماروت سے کیا سیکھتے تھے مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ کیونکہ جادو کی وجہ سے اب جو بھی جادو کی حقیقت ہے اس کی بنا پر جو ہے وہ سیکھتے تھے وہ چیز کی جو میاں بیوی کے درمیان جدائی کا سبب بنے تفرقہ کا سبب بنے اور یہ ایک بغض و عداوت اور محبت سلب ہونے کا سبب بنے خوب یہ جو ہے وہ خوب معلوم ہے کہ قطعاً جائز نہیں ہے. اس کے بعد جو قرآن کی آیت ہے یہی 102 میں اس طریقے سے خداوند متعال ارشاد فرماتا ہے کہ وَمَا هُمْ بِغَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. اب یہ آیت تھوڑا سمجھنا نسبتاً توجہ چاہیے کہ وَمَا هُمْ بِغَارِّينَ اور یہ لوگ جو ہے وہ اس جادو کے ذریعے سے نقصان نہیں پہنچاتے تھے نہیں پہنچا سکتے ہیں من احدن کسی کو بھی مگر الا باذن اللہ مگر جب تک خدا کی اجازت نہ ہو. خوب توجہ کریں جو روایات بھی ہمارے پاس موجود ہے علم کلام میں بھی گفتگو ہوتی ہے الامر بین الامرین توحید افعالی یہ سب گفتگو وہیں پر پلٹتی ہے. ترجمہ آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ وَمَا هُمْ بِزَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ کہ وہ لوگ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے اس جادو کے ذریعے سے مگر خدا کی اجازت سے. خب یہاں پر ایک درس اخلاقی بھی ہے اور درس اعتقادی بھی ہے. درس اعتقادی کیا ہے؟ درس اعتقادی یہ ہے کہ دنیا کی ہر چیز کی بازگشت اور ہر چیز کا اینڈ خداوند متعال کی ذات ہے. اگر آگ جلاتی ہے تو اس وقت تک آگ جلا سکتی ہے کہ جب خدا چاہے، ورنہ خدا چاہے تو اس آگ سے جو ہے وہ اس کا اثر سلب کر سکتا ہے، لے سکتا ہے. یعنی ہر عمل کا اینڈ خداوند متعال کی ذات ہے. توحید یعنی ایک توحید افعالی، یعنی جتنے بھی دنیا میں کام ہیں یہ سب خدا کی طرف پلٹتے ہیں، خدا کی طرف پلٹتے ہیں، یعنی خدا چاہے تو اسے روک سکتا ہے. لیکن نعوذ باللہ من ذالک یہ مراد نہیں ہے کہ خدا وہ شر کر رہا ہے، خدا وہ برا کر رہا ہے، خدا وہ نقصان پہنچا رہا ہے. توجہ فرمایا، خب یہ عدل الہی کے برخلاف ہے. صرف چونکہ یہ دنیا، یہ نقطہ قابل توجہ ہے، چونکہ یہ دنیا دار الامتحان ہے، دار الامتحان یعنی ایگزامینیشن ہال ہے یہ دنیا. خداوند متعال نے اس دنیا میں ہر انسان کو اختیار کے ساتھ، قدرت کے ساتھ بھیجا ہے. لیکن یہ کیسی قدرت ہے، یہ کیسا اختیار ہے کہ جب خدا چاہے تو اس کو وہیں پر جو وہ پوز کر سکتا ہے، وہیں پر سٹاپ کر سکتا ہے، وہیں پر روک سکتا ہے، وہیں پر اس کی قدرت کو سلب کر سکتا ہے. لیکن مصلحت الہی چونکہ امتحان مقصد ہے اور دوسرے مصلحتیں ہیں، لہذا ممکن ہے خدا جو وہ یہ جو وہ قدرت کو نہ چھینے، قدرت کو سلب نہ کریں. لیکن جب تک قدرت الہی نہ ہو، ہم ایک جملہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی چیز خدا کے علم کے بغیر نہیں ہوتی، ایک پتہ بھی خدا کے علم کے بغیر نہیں ہلتا ہے. خب یہ جملہ غلط ہے.
असल है खुदा की कुदरत, खुदा की ताकत, खुदा का इल्म भी दुरुस्त है, लेकिन दर हकीकत ये जब हम ये मुहावरा इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर टेक्निकली ये होना चाहिए कि खुदा की ताकत और खुदा की कुदरत के बगैर कुछ नहीं है। लेकिन मुराद क्या है? मुराद ये है कि हर चीज़ की, यानी अगर मिसाल के तौर ये जो चांद और सूरज अपने मदार में घूमते हैं, ज़मीन घूमती है, आग जलाती है, जहर का असर होता है, जादू का असर होता है, तो ये ऐसा नहीं है कि ताकत इलाही और कुदरत इलाही से बाहर है कि अब ये जहर है तो जहर जहर का असर करेगा, ये जो है वो जादू है तो जादू का असर होकर रहेगा। नहीं, अगर खुदावंद मुताल चाहे तो ना हो। इसको कहते हैं तौहीद अफ़ाली, यानी तमाम के तमाम दुनिया के जो काम है वो पलटते हैं खुदावंद मुताल की तरफ, लेकिन दूसरी तरफ से खुदावंद मुताल जो है वो ये कर नहीं रहा है, चाहे तो रोक सकता है, लेकिन चूंकि दुनिया जो है वो इम्तिहान और एग्जामिनेशन हॉल है, दारुल इम्तिहान है, लिहाजा जो है वो खुदावंद मुताल की मसलहत ये है कि वो हमेशा ये काम नहीं करता है बल्कि उसकी मर्जी के ऊपर डिपेंड करता है। लिहाजा अंबिया का कत्ल हुआ, जबकि खुदा चाहता तो उस कातिल की कुदरत को सल्ब कर सकता था। लिहाजा अहले बैत अथारम के साथ मजालिम हुए, लेकिन मसलहत इलाही ये थी कि खुदा जो है वो नहीं रोकना चाहता था। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, इसका मतलब ये नहीं कि खुदा राजी था। खूब ये दो चीज़ों के दरमियान फ़र्क है। राजी नहीं है खुदावंद मुताल, खुदा राजी नहीं है, लेकिन खुदा जो है वो रोकना भी नहीं चाहता है कि हर इंसान अपने इख्तियार के साथ इताते इलाही करे। ये नुक्ता, ये जुमला याद रखिएगा, खुदा चाहता है कि हर इंसान अपने इख्तियार के साथ इताते इलाही करे, जबरन खुदा की इतात ना करें। जैसे फरिश्ते हैं, अगर ये फरिश्ते मजबूर नहीं हैं, मुख्तार है, लेकिन खुदा उन्हें मुताल ने उनके अंदर वो जंबाए मासियत नहीं रखा है, नाफरमानी का जंबा नहीं रखा है, नाफरमानी का अंसुर नहीं रखा है। अब फरिश्तों की बहस अपने मकाम पर, लेकिन जो है वो ये दो चीज़ों को जमा किया जाए। इसी को कहते हैं अल अम्र बैनल अमरैन, ला जबर वला तफीज, न 100% मजबूर है इंसान, न 100% इंसान को जो वो सुपुर्द किया गया है। तवज्जो फरमाए आपने, मजबूर नहीं है, मुख्तार है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि इंसान मुख्तार है तो जो है वो मसलन मुख्तार है तो नतीजा क्या होगा कि फिरौन कभी ना मरे, नमरूद कभी भी हलाक ना हो, यजीद कभी भी हलाक ना हो, इब्ने मुल्जिम कभी भी हलाक ना हो, अबू जहल और अबू लहब कभी भी हलाक ना हो। और जबकि ऐसा नहीं है, खुदा ने मुताल ने इन सब की जान को कब्ज किया, रूह को कब्ज किया। बस ये तौहीद अफ़ाली है कि इंसान ये अकीदा रखे कि तमाम की तमाम हर चीज इन्नल्लाह इन्नल्लाह क़दीर उन लिकुल्ले शैइन, खुदा हर चीज़ पर जो वो कादिर है, कुदरत रखता है। ये जंबा है, ये जो को एक बहस एतकादी थी। ये कुरान की आयत भी इसी तरह नुक्ते की तरफ इशारा करके वमा हुम बिज़ारी नबी मिन अहदिन, कि वो ऐसा नहीं कि वो अपनी मर्जी से जिसको चाहे नुकसान पहुंचा दे बगैर खुदा की इजाज़त के। ये उसी तौहीद अफ़ाली की तरफ इशारा कर रही है ये आयत का ये जुमला। और दूसरी तरफ से एक जंबाए नुक्ताए अखलाकी भी मौजूद है यहाँ पर। वो क्या है? वो ये है कि इंसान जो है वो खुदा की पनाह में आए, खुदा से दुआ करे, खुदा से इल्तिमास करे, खुदा से हाजत को तलब करे। लिहाजा सदका, सिला रहमी, अजकार, बाज सूरे जो रिवायतों ने बयान किए, या बाज दुआएं जो जादू के तोड़ के लिए है, जो जादू के तोड़ के लिए है, जो शहर के तोड़ने के लिए है, तो ये जो है वो अपने मकाम पर मौजूद है ताकि इंसान खुदा की बारगाह में हमेशा दुआ गो रहे और खुदा ने मुताल
जो है वो ये काम जो है वो ये इसीलिए दुआ है, ये दुआ, ये दुआएं, ये सारी चीज़ें कि इंसान जो वो खुदा से तजर्रो करे, खुदा की बारगाह में दुआ करे कि इसके ज़रिए से उसकी दुनियावी हाजत एक तरफ मुकम्मल होती, पूरी होती है, और दूसरी तरफ क़ुर्ब इलाही हासिल होता है। दुआ खुद इबादत है, दुआ खुद क़ुर्ब इलाही है। अगर जो है वो खुदा के इख्तियार में ना होता, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, तो फिर इंसान दुआ ना करता खुदा से। जैसे बाज़ औक़ात बाज़ लोग कहते हैं भाई क्या कर सकते हैं, तकदीर इलाही है। नहीं, तकदीर इलाही जो है वो हत्ता रिवायात बयान करती है कि शब कद्र कि जिसमें इंसान की पूरी तमाम तकदीरात लिखी जाती है, रिवायात से इस्तेफादा है कि इंसान दुआओं के ज़रिए से अपनी तकदीर को जो शब कद्र में लिखी गई वो तब्दील कर सकता है। बहाल इनकी शब कद्र के जिसमें पूरे आने वाले साल की तकदीरात लिखी जाती है, लेकिन उसके बावजूद सब्त और महव करना यानी उसको बाकी रखना या उसको मिटा देना, ये खुदा के इख्तियार में, और खुदा चाहे तो ये कर सकता है। कुरान की आयत यानी रिवायत जो है वो उसी नुक्ते की तरफ इशारा करती है। कुरान की आयत के जरिए से इसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया है रिवायत में। खूब वमा हम बेजारी नबी मिन अहद इल्ला बिइज़्निल्लाह व यतअल्लमून मा यज़ुर्रुहुम वला यनफ़ुहुम। खूब ये आयत काबिल तवज्जो है। व यतअल्लमून और वो लोग क्या सीखते थे, मा यज़ुर्रुहुम। अब यहां पर तवज्जो करें, दो तर्जुमे हो सकते हैं और बेहसब जाहिर दोनों तर्जुमे दुरुस्त हो सकते हैं। खूब तवज्जो करें ये दोनों तर्जुमे। वे यतअल्लमूना यानि वो पहले ज़मीरों को देख लें, दोनों तर्जुमों के तर्जुमे के लिए जब ज़मीर इबारत हल हो जाएगी तो तर्जुमा खुद ब खुद हल हो जाता है। वे यतअल्लमूना, ये यतअल्लमूना इसके अंदर इशारा है, प्लोरल है, जमा का सीगा है यतअल्लमूना, यतअल्लम सिंगुलर है, यतअल्लमूना प्लोरल है। ये यतअल्लमूना की जमा की ज़मीर किसकी तरफ लौट रही है, वो यहूदियों की तरफ जा रही है। माँ से मुराद क्या हो जाएगा, वो शहर। यज़ुर्रुहुम ये जो होम है, ये होम जो है वो किसकी तरफ ज़मीर लौट रही है, ये इम्पोर्टेंट है। या ये ज़मीर उन्हीं यहूदियों की तरफ जा रही है या नास की तरफ जा रही है। देखें दो ऊपर ऊपर की इबारत में देखें कितने लोग आए हैं, वो यहूदी एक गुरोह, शयातीन दूसरा गुरोह, नास वो बेचारी अवाम, नास से मुराद वो अवाम जो जिनके ऊपर जादू किया जा रहा है, सही ना। ये तीन गुरोह का तस्किरा ऊपर बयान हुआ है। अब देखें वो यतअल्लमूना वो वो यहूदी सीखते थे माँ वो जादू कि यज़ुर्रुहुम जो उन लोगों को नुकसान पहुंचाता था, वला यनफ़ाउहुम और वो उनको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाता था। एक माना ये हो सकता है, लेकिन बहसब ज़ाहिर ये खिलाफ ज़ाहिर माना है, लेकिन बहरहाल ये तर्जुमा भी हो सकता है। अब दूसरा तर्जुमा देखिए, मुलाहिज़ा फरमाएं, ये ज़ाहिर से काफ़ी नज़दीक नज़र आएगा। वह यतअल्लमूना वो उलमा वो यहूद माँ सीखते थे, क्या सीखते थे, जो खुद उनको नुकसान पहुंचाता था, जो उनको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाता था। वो मुमकिन है कोई आकर कहे कि भाई उनको तो फ़ायदा हो रहा है, उनको तो मज़े आ रहे हैं। अब आमतौर पर जादू करने वाले फ़ायदा उठा रहे होते हैं, किसी का माल हड़प कर रहे होते हैं, किसी की जान ले रहे होते हैं। अब आमतौर पर जादू करने वाले जो कि वो फ़ायदा उठाने वाले होते हैं, तो फिर ये कैसा तर्जुमा, ये फिर किस तरीके से सही होगा। ये तअल्लमूना मा यज़ुर्रुहुम वला यनफ़ुहुम कि वो जो वो सीखते तो उस चीज़ को कि जो उनको
नुकसान पहुंचाता था, उनको कोई फायदा नहीं था। जिस तरीके से हम बच्चे को कहते हैं ना कि बच्चा अगर इम्तिहान के जमाने में अगर खेलता है तो उसका ये खेल उन्हें कोई फायदा नहीं पहुंचाएगा बल्कि नुकसान पहुंचाएगा, यहां पर भी इसी तरीके से। तो अब सवाल ये कि वो नुकसान क्या है, वो नुकसान क्या है? वो नुकसान अजाब आखिरत है, अजाब उखरवी है। वो सीखते थे उस जादू को जो उनको नुकसान पहुंचाता था कि जिसके जरिए से वो लोग अजाब उखरवी के गिरफ्तार थे, अजाब उखरवी में जो है वो गिरफ्तार हो रहे थे, माफियत खुदा में गिरफ्तार हो रहे थे। तवज्जो फरमा आपने। खौब वे तालमोना मा यज़ुरुहुम, बस वो लोग सीखते थे वो चीज कि जो उनको नुकसान पहुंचाती थी आखिरत के एतबार से, और वला यनफउहुम, और उन्हें कोई आखिरत में कोई उसका फायदा हासिल नहीं होगा। उसके बाद कुरान कहते हैं ये 102 की आयत में आगे कुरान ये कहता है कि वलकद अलिमु लमन इश्तराहु मा लहु फिल आखिरति मिन खलाक। खूब तवज्जो करें, ये आयत का टुकड़ा भी थोड़ा सा दुश्वार टुकड़ा है। लकद अलिमु यानि वो यहूदी जानते थे, अलिमु इल्म से है, वो यहूदी जानते थे, क्या जानते थे? ये जानते थे मनिश्तराहु मालहु फिल आखिरते मिन खलाक। लेकिन मैंने पहले भी आपकी खिदमत में ये बात अर्ज की थी कि अरबी में शर्त और जजा, अब मुझे इसका इंग्लिश का अप्रोप्रिएट वर्ड नहीं मालूम कि इंग्लिश में क्या कहते हैं, उर्दू में कॉज और इफेक्ट तो 100% नहीं होता है, फिट नहीं होता है हर जगह, तो एग्जैक्टली इसको क्या होगा मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ, खुद ही आप देख लीजिएगा कि किस में फिट होगा। कि मसलन हम उर्दू में कहते हैं कि जो ये काम करेगा उसके लिए ये है, तो जो ये काम करेगा ये शर्त हो गई, जजा क्या है उसके लिए ये है, सही ना। अब ये कॉज और इफेक्ट तो 100% नहीं है ये, बहरहाल अगर कॉज और इफेक्ट कहते हैं तो कॉज और इफेक्ट है, वरना बहरहाल देख लीजिएगा इसको। अब तवज्जो करें यहां पर कुरान की आयत, यहां पर भी इसी तरीके से शर्त और जजा है। वो यहूदी जानते थे, क्या जानते थे? मन इश्तरा हो, जो भी सहर को खरीदता है। खूब आप लोग जानते हैं मुतअद्दिद मर्तबा ये अल्फाज आए हैं बे और शिरा कुरान में, अभी तक शायद हम दूसरी या तीसरी दफा ये खरीदो फरोख्त को हम यहां पर लेकर आए हैं। खूब खरीदो फरोख्त खरीदना होता है इश्तरा, बेचना होता है बेल यानि बेचना, बे ये ऐन बेल बेचना, और इश्तरा यानि खरीदना। और पहले भी दो मर्तबा तकरीबन यही दोनों में से कोई एक ना एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है, जो कुरान की मशहूर मारूफ आयत जो हर शिया को आमतौर पर याद होती है, वमिन अन्नास मन यशी नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह, कि लोगों में से बाज वो है कि जो वमिन अन्नास मन यशी नफ्सहु, कि जो लोग बेच देते हैं अपने नफ्स को अल्लाह की मर्जी के मुकाबले में, अल्लाह की रजा को ले लेते हैं, अल्लाह की रजा को खरीद लेते हैं। ये तफसील से हमने इसके ऊपर गुफ्तगू की थी, यहां पर भी जो वो इसी तरीके से है कि वो लोग जानते हैं, क्या जानते हैं? मनिश्तरा हो, जो भी इस जादू का खरीदार है, खरीदता है, जो भी जादू को खरीदता है, मालहु फिल आखिरति मिन खलाक। खलाक का मतलब क्या है? नसीब, हिस्सा। कयामत के दिन उनके लिए कोई नसीब नहीं है, कयामत में उसके लिए कोई हिस्सा नहीं है, यानी कोई इसे कहां पर इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए कोई हिस्सा नहीं है जहां पर कोई फायदे की बात हो, मतलब उसको मीराज में कोई हिस्सा नहीं मिला, यानी कोई फायदे का फायदा नहीं मिला उसे, सही ना। इस बिजनेस में उसको कोई नसीब कोई हिस्सा नहीं मिला, यानी फायदा नहीं मिला। तो यहां पर भी क्या कह रही है कुरान की आयत? वलकद अलिमु, वो यहूदी जानते हैं, क्या जानते हैं? लमन इश्तरा हो। अब ये लाम के बारे में कहते हैं कि ये लाम जो लाम कसमिया है, यानी वल्लाही,
खुदा की कसम वो लोग जानते हैं। ये अल्लामा तबरसी ने कहा कि ये लाम लामे जो है वो बाज अहले अदब के नज़दीक ये लाम लामे कसमिया है, बाज के नज़दीक ये लामे इब्तिदाइया है। तो बहरहाल इसके हिसाब से तर्जुमे में भी फ़र्क आ जाएगा कि वो लोग जानते क्या जानते हैं, मनिश्तरा हो जो भी इस शहर का जादू इस शहर को खरीदने वाला है, इस जादू को खरीदने वाला है। खूब तवज्जो करें, तवज्जो करें, किस चीज़ के बदले खरीदा उन्होंने? खूब खरीदने में क्या होता है, हमेशा जहाँ पर भी अगरचि मजाजन है कबूल, क्योंकि हम खरीदो फरोख कहाँ पर इस्तेमाल करते हैं, दुनियावी चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं ना। ये गाड़ी बेची, ये मोबाइल खरीदा, ये लैपटॉप जो वो बेचा, ये फर्नीचर खरीदा, ये घर बेचा, तो ये खरीदो फरोख्त है, ठीक है ना। कि हमेशा जो वो खरीदो फरोख्त में एक चीज़ दी जाती है और एक चीज़ ली जाती है। तो यहाँ पर क्या चीज़ बेची और क्या चीज़ खरीदी, खरीदी उन्होंने या क्या चीज़ खरीदी और क्या उसके अगेंस्ट में पेमेंट की, खरीदा क्या है उन्होंने, शहर के इल्म को, जादू के इल्म को, जादू को खरीदा उन्होंने, जादू के इल्म को खरीदा। और किस चीज़ के अगेंस्ट में, क्या चीज़ उन्होंने बेची, क्या उनके हाथ से गया, उनके हाथ से क्या गया, उनके हाथ से गया। और ये तर्जुमा करें, तवज्जो करें, ये खुद आयत बईद नहीं है कि ये खुद आयत करीना बने, दलील बने कि वह यतअल्लमूना में दूसरा वाला तर्जुमा सही है। खूब उन्होंने किसके अगेंस्ट में ये सीखा, क्या पाया उन्होंने, सॉरी क्या पाया, वो तो शहर पाया, जादू का इल्म पाया, क्या खोया, क्योंकि हर खरीदो फरोख में एक चीज़ पाते हैं एक चीज़ खोते हैं। हमने अगर फर्नीचर खरीदा, गाड़ी खरीदी, तो गाड़ी मिली तो हमने पैसा दिया, सही ना, या जो वो बेचने वाले ने गाड़ी बेची तो पैसा मिला, तो हमेशा एक चीज़ मिलती एक चीज़ जाती है। तो यहाँ पर उनको क्या मिला, उनको इल्म जादू मिला। और क्या चीज़ उनके हाथ से गई, आखिरत गई, आखिरत गई, सही ना। इसीलिए कुरान क्या कह रहा है, वलकद अलिमू, वो लोग जानते हैं, यानी ये यहूदी जानते थे। खूब इससे एक नुक्ता अभी अभी जो मेरे जहन में आया, ये भी काबिल तवज्जो नुक्ता है कि अब एक गुफ्तगू है जो आगा खोई ने भी अपनी किताब में अपने दर्स खारिज में की है कि आया जादू बजाते खुद हराम है या वो जादू हराम है जो नुकसान पहुंचाने वाला हो। इसीलिए आगा खोई ने अब बहस खारिज फिकियन तो देखना पड़ेगा, ज़ाहिरन मैंने पहले भी इस नुक्ते की तरफ इशारा किया था कि तवज्जो करें कि वो जादू, इसीलिए कहते हैं कि वो जादू जो जादू के तोड़ के लिए इस्तेमाल किया जाए वो जायज़ है, क्योंकि वो नुकसान के लिए नहीं, वो तो फायदा पहुंचाने के लिए है, सही ना। खूब तवज्जो कीजिएगा। बस यहां पर इस नुक्ते इस आयत से क्या पता चलता है, इस आयत से पता चलता है, अब इस आयत से खूब तवज्जो करें कि मुमकिन है कोई आकर, देखें एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज करूं, कुछ अहकाम ऐसे अहकाम होते हैं जो अकली अहकाम है, लॉजिकल अहकाम है। अच्छा, ये मैं और मेरी और आपकी लॉजिक नहीं, मेरी और आपकी लॉजिक नहीं चलेगी, बल्कि इसको दर्श खारिज में फोकहा तफसील से गुफ्तगू करते हैं कि मैं फिलहाल उस बहस में नहीं पढ़ना चाहता हूं, सिर्फ एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं उस बहस से कि जुल्म, जुल्म जो है ये अगर शरीयत में जुल्म की को डिनाई ना भी किया होता, हराम ना भी किया होता, तो जुल्म हराम था, जुल्म हराम है, जुल्म कभी है, जुल्म बुरा है, सही, जुल्म बुरा है। खूब अब ये शहर की हुरमत अगर नुकसान के एतबार से देखा जाए तो खूब जुल्म है ये, जुल्म है ये। तो असलन ये कहना कि तौरात में भी शहर की मजम्मत पर कुरान की आयतें तो जरूरत नहीं है। देखिए जुल्म के खिलाफ, जुल्म के मुताबिक जुमला में आपकी खिदमत में अर्ज करूं
जो भी अहकामात अकली है, लॉजिक, ये लॉजिक वो मेरी और आपकी लॉजिक नहीं, हम तो हर जगह लॉजिक लेकर आते हैं, मेरी लॉजिक ये कहती है, मेरी लॉजिक ये कहती है, नहीं, वो दर्श खारिज में एक लॉजिक के ऊपर पूरा एक यानी एक पूरा चैप्टर है ये, कि कौन सी अकल जो है वो, कौन सी अकल उसके जरिए हुक्म खुदा साबित होता है, सही ना। तो अकल ऐसा नहीं कि अकल का कोई दखल नहीं है, दुरुस्त है कि रिवायात मौजूद है कि इन्ना दीन अल्लाह ला युसाबु बिल उकुल नाकिसा, कि अल्लाह का दीन जो कि वो नाकिस अकल के जरिए से अल्लाह का दीन हासिल नहीं हो सकता है, ये रिवायत अपने मकाम पर 100% दुरुस्त है, और ये हदीस भी लॉजिकली प्रूव्ड है, हम लॉजिकली प्रूव्ड है और शरीयत के अतबार से भी प्रूव्ड है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि लॉजिक जो है वो उसका कोई दखल नहीं है, अकल का कोई दखल नहीं है, नहीं, बहुत ही माइनर। फोकहा कहते हैं असल जो है वो आप समझे आटे में नमक के बराबर फिक जो है वो लॉजिक से प्रूव होती है, आटे में नमक के बराबर, ये मेरी ताबीर है, फोकहा की ताबीर नहीं है, लेकिन उनकी बातों का अगर नतीजा निकाला जाए तो तकरीबन यही है, ये बहुत ही मुश्किल से जो लॉजिक से इक्का दुक्का मसले हल होते हैं, उसमें से एक अहम तरीन मसला जुल्म हराम होना, ये जुल्म जो वो हराम होना, ये जो वो अकल से जो को प्रूव्ड होता है, लिहाजा सहर अगर का हराम होना जो को अगर नुकसान के उनवान से है, तो हम ये नहीं कह सकते कि यहूदियों के नजदीक भी ये हराम था, नहीं, ये बात याद रखिएगा, जो चीज अकली हराम है, अकल जिसको कहती है हराम है, वो तमाम शरीयतों में हराम है, वो तमाम शरीयतों में हराम है, जो अकली और लॉजिकली हराम है, क्योंकि मुमकिन नहीं कि खुदावंद मुताल अकल के बरखिलाफ हुक्म लगाए, मुमकिन नहीं कि खुदावंद मुताल अकल के बरखिलाफ हुक्म लगाए, कि ये अदले इलाही के अगेंस्ट जाती है ये बात, तवज्जो किया आपने, लिहाजा जो है वो अब यहां पर जो है वो शायद इसी वजह से जो है वो और मेरा ख्याल आगे की आयत में जो मैं आपकी खिदमत में अल्लामा तबरसी के जो दो एहतमाल है वो बयान करूंगा, तो वहां से पता चल जाएगा कि अल्लामा तबरसी के ये जो एहतमाल दुरुस्त एहतमाल नहीं है, बल्कि एक ही बात साबित हो जाएगी, वो कैसे इंशाल्लाह आगे चलते हैं। थोड़ी सी मुश्किल गुफ्तगू है, लेकिन मैं चाह रहा था कि इस आयत को आज मुकम्मल कर दें। हो वो लोग क्या जानते थे कि जो भी इस जादू का खरीदार है उसके लिए मा लहू, माए नेगेटिव है, मनफी मानों में है, मा लहू फिल आखिरत मिन खलाक, खलाक यानी नसीब, उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, यानी जन्नत वन्नत नहीं है उनके लिए, अजाब इलाही मासीत खुदा कर रहे हैं वो लोग, ये लोग जानते हैं वो लोग, सही ना। वो लबे समा शरो भी अनफोसहुम, लेकिन फिर लफ्ज ऊपर आया था इश्तरा, यहां पर शरा, शरो उसी इश्तरा, देखिए चार लफ्ज हैं जो मैंने पहले भी बयान किए थे, बे ये एन बे इब्तियार, अलिफ बे ते ये अलिफ एन, शिरा और इश्तरा, ये चार है जो खरीदो फरोख के मानों में आते हैं। अब कौन सा खरीदने के लिए, कौन सा बेचने के लिए, वो फिलहाल जो वो छोड़ देते हम, ताकि जो वो बात जो वो मजीद संगीन ना हो जाए, लेकिन ये खरीदो फरोख के लिए आता है। ऊपर भी क्या आया, लकद अलिमु लमन इश्तरा हो, वो लोग जानते थे कि जो भी इस जादू का खरीदार है उनके लिए आखिरत में कोई नसीब और कोई हिस्सा नहीं है। वलबे समाशरो भी अनफुसहुम, और कितना ही बुरा है, अब ये बेसा भी पहले गुजर चुका है, बेसा का ऑपोजिट क्या इस्तेमाल होता है, नेमा, नेमा अच्छे के लिए इस्तेमाल होता है, बेसा बुरे के लिए इस्तेमाल होता है। वलबे समाशरो भी अनफुसहुम, और कितना ही बुरा है, बुरी चीज इन्होंने जो है वो खरीदी है अपने नफ्सों के मुकाबले में। अब नफ्स क्यों कहा, नफ्स बेचा इन्होंने, अभी तो हमने ऊपर कहा कि आखिरत बेची है, खूब आखिरत किसके लिए बेची थी, अपने नफ्स के लिए बेची थी ना, तो वही नफ्स कहें या आखिरत बेची, एक ही बात है। लबे समाशरो भी अनफुसहुम, कि कितनी बुरी चीज उन्होंने जो कि वो अपने नफ्स के मुकाबले में जो वो खरीदी है। खूब यहां तक बात वाजी हो गई। लव कानू यालमून, खूब अजीब है, अगर वो लोग जानते
तो उनको ये पता चलता कि कितनी बुरी चीज़ उन्होंने खरीदी है। खूब बज़ाहिर कुरान में तजाद देखा आपने, कुरान में तजाद देखा, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, तजाद से मैं ताबीर कर रहा हूँ, तजाद नहीं है, तजाद नहीं है कुरान में, मुमकिन नहीं है, खुदाए हकीम का कलाम है, मेरा और आपका किसी का कलाम नहीं है कि कहीं एक जुमला कहा उसके बाद दूसरा जुमला कहा जो पहले वाले जुमले के अगेंस्ट में जाए, ये खुदाए हकीम का कलाम है। अब देखिए ऊपर क्या कहा, खूब तवज्जो करें, बस ये आखिरी नुक्ता, वलकद अलिमु, वो लोग जानते हैं कि क्या चीज उन्होंने, वो लोग जानते हैं कि जो शख्स भी शहर का खरीदार है कयामत के दिन उसके लिए कोई हिस्सा नहीं है, नसीब नहीं है, और कितनी बुरी चीज उन्होंने खरीदी। लौ कानू यालमून, लौ कानू यालमून, अगर वो लोग जानते हैं, खूब जानते तो है ना, तवज्जो किया आपने, लकद अलिमु, जानते हैं कि जो शख्स खरीदता है कयामत के लिए उनका कोई हिस्सा नहीं है, और कितनी ही बुरी चीज उन्होंने खरीदी, अगर वो लोग इसको जान ले हो। अब यहां पर दो माना किए हैं अल्लामा तबरसी ने, मैं जो है वो दो माना, क्योंकि वैसी बात संगीन हो गई है, मैं दो माना की तरफ इशारा नहीं करता हूं, एक ही माना करता हूं आपके लिए, ताकि ये तजाद जो वो खत्म हो जाए। देखें बाज औकात क्या होता है, बाज औकात इंसान को मालूम है कि एक काम मैं अंजाम दूंगा, देखिए दुनियावी एतबार से इसको मिसाल देना हो सकता है, दुनियावी एतबार से मिसाल हो सकती है कि मिसाल के तौर पर देखिए, तवज्जो करें, बल्कि बहुत अच्छी मिसाल दुनियावी एतबार से मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं। मिसाल के तौर पर बच्चा है, अब ये बहुत छोटा बच्चा ना लें, मिसाल के तौर पर 8वीं 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं, बल्कि आम तौर पर जवान जब तक यूनिवर्सिटी में नहीं जाता है या शायद चले कॉलेज में नहीं जाता है, तो उसको पढ़ाई की इतनी इंपॉर्टेंस दुनियावी एतबार से नहीं पता चलती है। हाँ उसको ये पता है, इतना छोटा बच्चा नहीं कि इसको दवाई की तरह है ये, नहीं उसको पता है कि जो है वो मैं नहीं पढ़ूंगा तो इम्तिहान में फेल हो जाऊंगा। अब वालदैन कहते हैं कि नहीं पढ़ोगे तो बड़े होकर क्या करोगे, जमादार बनोगे क्या, सही ना, अभी माँ बाप ने इतनी दफा उसको कहा तो उसको भी पता चल गया कि हाँ भाई अगर पढ़ेंगे तो शायद जमादार नहीं बनेंगे। अब वो माँ बाप के ये कहने की वजह से उसको पता तो चल गया, लेकिन फिर भी इसकी मारिफत हक्का नहीं है, कमा हक्को मारिफत नहीं है। दलील दूं मैं आपको, कितने ही मिसाल आज हत्ता मैं अपनी मिसाल दूं, कि मिसाल के तो वह हौज़े इल्मिया में पढ़ा, इतने अरसे पढ़ा, ऐसा पढ़ा, टाइम दिया, सब कुछ किया, लेकिन फिर भी अफसोस होता है कि काश और मजीद पढ़ लिया होता, काश थोड़ा और मुरतब हो लिया होता, काश थोड़ा और तहकीक कर ली होती, काश थोड़ा और टाइम दे दिया होता। तो क्योंकि आज मैं अपनी आंखों से वो नुकसान देख रहा हूं, तो मुझे आज ज्यादा रियलाइज हो रहा है। तो जानता था मैं, लेकिन ये नहीं जानता था कि इतना नुकसान होगा। तवज्जो किया आपने, वो बच्चा जानता है कि मैं नहीं पढ़ूंगा तो मिसाल के तौर पर वो इजमाली तौर पर जानता है कि मुझे नुकसान हो जाएगा, लेकिन जब उसकी जब मैच्योर होगा, जब वो उस एज पे पहुंचेगा, तो वहां पे वो क्या कहेगा, काश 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 मैंने ये कर लिया होता, काश वो कर लिया होता, जबकि जानता था वो। यहां पर भी बयान नहीं, इसी तरीके से वो लोग जानते हैं कि कितना बुरा है, क्योंकि अक्ल ये कह रही है, क्योंकि अकली है ये, एथियस तो नहीं है कि कयामत के ऊपर ईमान ना हो, ये तो यहूदी है, जानते हैं कयामत है, आखिरत है। लिहाजा लकद अलिमु, जानते हैं कि जो शख्स भी इसका खरीदार है उसका नसीब नहीं है। हो भी हम भी बाज औकात इतना कुरान पढ़ने के बाद, इतनी हदीस, इतनी मजलिसें सुनने के बाद भी हम मगर बातचीत नहीं करते, वो करते हैं, लेकिन क्योंकि हमारा ईमान इतना कवी नहीं है, अगर हमें पता होता कि अगर हम आग को देख रहे होते, जहन्नुम की आग को देख रहे होते, अगर हर गुनाह से पहले अगर हमारे सामने जो जहन्नुम की आग मुजस्सम होकर आ जाए, तो कोई दुनिया का बशर, फिरौन भी शायद जो वो फिरौन को तो छोड़ दें, वो शायद फिर भी जो को इतने नालायक थे,
लेकिन कम से कम जो को हमारे जैसे मोमिनीन तो जो वो कभी भी गुनाह ना करते, अगर हमारे सामने जहन्नुम मुजस्सम होकर आ जाए तो वो जो मुजस्सम होने का इल्म है वो अलग इल्म है और ये अलग अलग इल्म है। लिहाजा कुरान क्या कह रहा है, लकद अलिमु, वो लोग जानते थे कि कयामत में कोई नसीब नहीं है लेकिन इसकी हकीकत को नहीं जानते थे, इसीलिए कुरान ने कहा लव कानु यालमून, अगर वो लोग जानते तो उनको पता चलता कि कितना ही बुरा उन्होंने सौदा किया है, आखिरत के मुकाबले में इस शहर को खरीदा है। खूब तवज्जो कीजिएगा, बात आज हमने जो बहुत सारे मौसूआत को 40 मिनट की गुफ्तगु में कवर किए, लेकिन काबिले तवज्जो गुफ्तगु थी, ये काम की गुफ्तगु थी इंशाल्लाह। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين